Saturday, December 9, 2023. Time is about 2:30 p.m. मेरा नाम शकील रजवी है from city of Mississauga, Ontario, Canada. मैं जा रहा हूँ अपना एक मेरा ट्रकिंग बिजनेस है। तो मैंने फाइंड आउट किया कि मेरे ट्रक में जो है वो थोड़ा सा एक्चुअली थोड़ा सा ओल्ड भी है। सो उसमें जो है जब बारिश होती है तो थोड़ा सा पानी जो है वो उसमें आ रहा है, लीक हो रहा है। तो मैं उसको कोशिश करूंगा कि मैं उसको फिक्स करूं थोड़ा सा। 100% शायद नहीं, लेकिन बहरहाल इतना ज़रूर कर लूंगा कि मेरा काम चल जाएगा। क्योंकि प्रॉब्लम क्या है कि छोटी मोटी चीज़ें आपको खुद कर लेनी चाहिए फिक्स। उसके अंदर आपका थोड़ा टाइम सेव होता है। इसके बाद अगर आप मैकेनिक के पास जाएं तो वो आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। अभी जब ड्रॉप करेंगे तो दूसरा ट्रक आपको रेंट करना पड़ेगा, थिंग्स लाइक दैट। तो वो काफ़ी जो है ना वो वर्थ नहीं करता हो, अनलेस के कोई बहुत बड़ा मेजर प्रॉब्लम आ जाए कि वो आपको उसको बॉडी वर्कशॉप पे छोड़ना ही छोड़ना है, बॉडी वर्कशॉप हो या मैकेनिकल हो या व्हाटएवर। तो मैं जा रहा हूँ अपनी गाड़ी में, और मैंने एक बड़ी सी जो लेडर है वो मैंने ऊपर टाई डाउन की हुई है छत के ऊपर। वो मैं दिखाऊंगा थोड़ी देर में। और बाकी जो भी मेरा सामान वामान है सब मैं जब निकालूंगा तो मैं उसको दिखाता हूँ उसको। ये मेरे राइट साइड पे यहाँ पे ये हमारा पेट्रोल स्टेशन है, गैस स्टेशन है एसओ का, बहुत मशहूर है। गैस की प्राइस पेट्रोल 136 है, डीजल जो है 163 है पर लीटर। सो ये है सब सिलसिला। मैं अपनी वीडियोस बना रहा हूँ और इस उम्मीद पे कि मेरी वीडियोस लाइक होंगी और आप लोग सब्सक्राइब करेंगे। अगर कोई मुझे फीडबैक आप देना चाहें तो वो आप कमेंट्स में दे सकते हैं ताकि मैं उसको इम्प्रूव कर सकूं। बस मेरी जो डेली रूटीन की लाइफ है तो मैं उसको आई वुड लाइक टू शेयर ऑन जो भी लोग यूट्यूब देखते हैं या सोशल मीडिया पे। तो मैं उसको शेयर करना चाहता हूँ। हो सकता है शायद किसी को मेरी वीडियो से कोई फ़ायदा हो जाए। तो ये मैं आया हूँ, यहाँ पे ट्रकिंग यार्ड है, काफ़ी सारे ट्रक्स वगैरह खड़े हुए हैं यहाँ पे। आज सैटरडे का दिन है तो काफ़ी पीसफुल हुआ हुआ है। ये जो है लेफ्ट साइड पे जो ट्रक नज़र आ रहा है आपको, ये मेरा ट्रक है। परिंदों की आवाज़ें आ रही हैं। ये कुछ सामान है, ये स्टेप लैडर है, और ये मैं ये जो इससे जो है मैं कोशिश करूंगा फिक्स करने के लिए। बॉडी फिलर है, ये इसका हार्डनर है। तो और ये हमने जनाब ये लेडर फिक्स की हुई है। ये भी मेरी वर्क की गाड़ी है और फैमिली की जो है वो फ्रंट है। गुड, हाउ आर यू? जस्ट फिक्सिंग सम लीक्स। या अच्छा, ये मैंने थोड़ा सा कुछ काम किया है। ये मैंने सॉल्यूशन इसमें लगाया है, ये बॉडी फिलर्स को बोलते हैं। होपफुली कि ये वर्क कर जाए तो बारिश का खतरा कम हो जाएगा। ये मैंने इसको यहाँ पे हमारे यहाँ पे एक टेप मिलता है, इसको बोलते हैं गोरिल्ला टेप। गोरिल्ला टेप मीन्स के बहुत स्ट्रांग होता है ये। तो ये काफ़ी मतलब हेल्प करता है लीकेज वगैरह या जो भी कोई आपने टेपिंग करनी हो, कोई सी स्ट्रांग कोई चीज़ ख़राब हो रही हो, तो काफ़ी अच्छा होल्ड करता है ये।
इसी से कॉर्नर टेप बोलते हैं। तो मैंने ये टेपिंग कर दी है, लेट्स सी कितना चलता है ये तो बारिश में पता चलेगा। अब ये मुझे ऊपर से जो है ना चेक करना है कि ये लीकेज कहाँ पर है, क्योंकि आगे का तो मैंने कर दिया है। अब ऊपर चढ़ना पड़ेगा, और अगर पाँव स्लिप नहीं हुआ तो बस ठीक है। अगर कोई होपफुली कोई एक्सीडेंट वगैरह ना हो, काफ़ी ऊपर जाना पड़ेगा, जाके चेक करना पड़ेगा कि चलो ऐसा करता कैमरे के साथ ही चलता हूँ तो आइडिया तो है। अगर गिरेंगे भी तो आवाज़ आएगी कम अज़ कम कि हाँ भाई या बिस्मिल्लाह। सो ये है रूफ, आप चढ़े हुए यहाँ पे ऊपर तक। अब मुझे ऐसा कुछ यहाँ नज़र तो नहीं आ रहा कि जहाँ से पानी लीक होता हो, लेकिन हाइट पे काफ़ी है। मैं दिखाता हूँ कि मैंने किया क्या है। आई ट्राई माई बेस्ट, और डेंजरस भी था काफ़ी, या है, बिकॉज मैं अभी फिनिश नहीं किया। मैंने ये यहाँ पे ना ये बॉडी फिलर लगाया, इसके ऊपर मैंने ये गोरिल्ला टेप ऑल द वे वहाँ तक लगा दिया है। ये सब यहाँ से लीक हो रहा था, होपफुली इंशाल्लाह ये कुछ फिक्स कर देगा, नहीं करेगा तो फिर देखते हैं नेक्स्ट। और अब मुझे जो है ये इस कॉर्नर को फिक्स करना है, मे बी दैट वन टू। सो ये जा रही है जी। बस अब मैं ये ऑलमोस्ट डन हो चुका हूँ, और यहाँ से फाइनल देख लूँ कि सब ठीक हो गया कि नहीं। तो ये यहाँ से भी मैंने लगा दिया है, और वो उस कोने पे लगाया है। चलो होपफुली बारिश में सब ठीक ही हो, अल्लाह करे इंशाल्लाह। आज सर्दी स्टार्ट हो गई है, हवा चल रही है, और हवा में बहुत ज़्यादा ठंड है। चलें आज के लिए इतना ही काफ़ी। मैंने एक छोटा सा व्लॉग बनाया था कि भाई देखें कनाडा में पैसे बचाने हैं तो भाई काम खुद से करना पड़ता है। अब यही किसी आप मैकेनिक को बुलाओगे तो वो अच्छे खासे आपसे पैसे चार्ज कर लेगा, और टाइम फिर ये अलग होगा। तो छोटी मोटी अगर आप कुछ टेक्निक्स कर सकते हैं तो भाई आप, क्योंकि इस कंट्री में लेबर बहुत महंगी है, पार्ट्स बहुत महंगे हैं, तो सम टाइम जो है ना वो बस आदमी परेशान ही रहता है कि पैसे किस तरह से बचाएं। तो बेहतर ये है कि अगर आप खुद से कुछ कर सकते हैं थोड़ा बहुत, तो ट्राई योर बेस्ट एंड सेव मनी। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़, प्लीज़ वॉचिंग, सब्सक्राइब, थैंक यू, गुड नाइट, बाय। ओके, मैं एक अपडेट दे दूं। मैंने अपना ट्रक रिपेयर किया था संडे को, आई बिलीव लास्ट संडे को। सो उसमें क्या था कि ये जो बॉक्स है वहाँ ऊपर से पानी आ रहा था उसके अंदर। तो मैंने काफ़ी मतलब मैंने इसके अंदर मेहनत की थी, और काफ़ी डेंजरस भी था, मैंने रिस्क भी बहुत लिया था, क्योंकि ऑलमोस्ट 15 फीट की हाइट है, अगर आप गिर जाओ तो टांग वांग भी टूट सकती है। तो देखते हैं पानी इसके अंदर आया कि नहीं आया। बारिश हुई थी तो देखते हैं। So looks good. There's no water inside. ठीक हो गया। तो ये कुछ शिपमेंट्स वगैरह भी रखी हैं इसके अंदर। But the good thing is that there is no water. It's all dry, which is I need. क्योंकि पानी के साथ फिर बड़ा मुश्किल होता है।